हनुमान जी भगवान शिव के अंश से जन्मे व पवन देव के पुत्र माने जाते हैं। बचपन से ही वे अत्यंत बलवान व तेजस्वी थे। एक बार सूरज को फल समझकर निगलने चले गए, तब इंद्र के वज्र से घायल हुए, लेकिन पवन देव की तपस्या से देवताओं ने उन्हें अनेक वरदान दिए। बाद में वे श्री राम के अनन्य भक्त बने। सीता जी की खोज में समुद्र पार करके लंका पहुंचे और राक्षसों का नाश किया। लंका दहन कर राम को महत्वपूर्ण संदेश दिया। राम रावण युद्ध में उनका पराक्रम अद्वितीय रहा। आज भी हनुमान जी शक्ति, भक्ति और साहस के प्रतीक माने जाते हैं।